नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक नए और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं आपके स्वास्थ्य से संबंधित एक ऐसी दवा जो आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया और बहुत ही लाजवाब साबित होने वाली है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस दवा के नाम को। तो दोस्तों, इस दवा का नाम है पंच तुलसी। दोस्तों, आप पंच तुलसी देख रहे हैं आप इस वीडियो में, जो बहुत ही लाजवाब और बहुत ही बढ़िया दवा है आपके शरीर के लिए। तो दोस्तों, पंच तुलसी का फुल रिव्यू करने से पहले हम आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में बने हुए बेल आइकन को दबाएं, ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, पंच तुलसी के बारे में जानेंगे जो किस किस काम में आती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, इसका काम है बुखार, सर्दी, खांसी, कफ में, और इसको दाद, दिनाय, खाज, खुजली इत्यादि समस्याओं में दिया जाता है। दोस्तों, पंच तुलसी आप अगर जो इसका लगातार सेवन करते हैं तो आपके दाद, खाज, खुजली की समस्या ठीक हो जाती है। आपको सर्दी हो गई है तो दोस्तों 5 बूंद इसके लेंगे, आपकी सर्दी की समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर जो आप कफ से परेशान है तो दोस्तों पंच तुलसी का पानी में लेकर इसका 5 बूंद सेवन करते हैं तो आपकी कफ की समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों, पंच तुलसी एक है, जैसे पेट में साफ नहीं रहता है, खट्टा मीठा डकार आती है, गैस बन रहा है, आपके शरीर में दुर्बलता आ जाती है, आपका शरीर के ब्लड प्यूरिफायर नहीं है, आपका ब्लड साफ नहीं है, तो आप पंच तुलसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। पंच तुलसी के कंपनी के बारे में जानेंगे तो इसका कंपनी है न्यू अल्टर, जो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही लाजवाब कंपनी है। उसी का ये बेस्ट प्रोडक्ट है पंच तुलसी। दोस्तों, पंच तुलसी के कंटेंट्स के बारे में जानेंगे तो दोस्तों इसका कंटेंट्स है जो 5 तरह के तुलसी से मिल के बना हुआ है। इसमें श्याम तुलसी, विष्णु तुलसी, राम तुलसी और नींबू तुलसी और वन तुलसी। दोस्तों, ये 5 तरह के तुलसी से बना हुआ ये प्रोडक्ट है जो बहुत ही कामयाब और बहुत ही लाजवाब है आपके शरीर के लिए। दोस्तों, पंच तुलसी के और विशेष जानेंगे तो इसको हार्ट फंक्शन, ब्लीडिंग शॉर्ट्स, क्विक स्मोकिंग आदि समस्याओं में बहुत ही बढ़िया और बहुत ही लाजवाब काम करती है। दोस्तों, पंच तुलसी के MRP के बारे में जानेंगे तो इसका MRP है 199 रुपया, जो आपको 20 ml मिल जाती है 199 रुपये में, जो बहुत ही सस्ती और बहुत ही लाजवाब दवा है। दोस्तों, पंच तुलसी के डोज के बारे में जानेंगे तो इसका डोज है मात्र 2 बूंद 100 ml पानी के साथ इसको लिया जाता है। इसको आप डेली यूज करेंगे तो आपके शरीर की सारी समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों, पंच तुलसी का अगर जो रिव्यू आप सभी को अच्छी लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों, साथी और रिश्तेदारों में शेयर करें, ताकि सब इसका लाभ उठा सके। तो दोस्तों, आइए मिलते हैं ऐसे ही वीडियो को लेकर, तब तक के लिए बाय।